इनफैक्ट मुझे तो पहले से ही शक था कि ये लड़का कुछ ही दिनों में दुनिया का सबसे अमीर लड़का बन जाएगा, लेकिन अब तो शक पूरे यकीन में बदल गया। दरअसल दोस्तों, ये लड़का बहुत बड़ा कलाकार होता है जो कि हर साधारण सी दिखने वाली चीज को चुटकियों में करोड़ों की लग्जरी चीज में बदल दिया करता था। लेकिन आज इसके घर पे अचानक से टाटा कंपनी के मालिक सर रतन टाटा चले आते हैं और कहते हैं कि तुम ये क्या आलतू फालतू चीजों को बनाकर अपना टाइम बर्बाद करते रहते हो। तुम्हारे में अगर सच में कोई टैलेंट नाम की चीज है तो मेरे लिए कोई ऐसा लग्जरी और मजबूत कवर बनाओ जिससे मेरे फोन पे ट्रक चढ़ाने से भी मेरे फोन का कुछ नहीं बिगड़े। अगर तुमने कोई ऐसा कवर बना दिया तो मैं तुम्हें नगद 5 करोड़ रुपए का इनाम दूंगा। इतने पैसों का नाम सुनकर ये लड़का खुशी से पागल हो जाता है, लेकिन रतन टाटा इससे एक शर्त भी रखते हैं कि अगर तुम वैसा कवर नहीं बना पाए तो तुम्हें मुझे खुलेआम पापा बोलना पड़ेगा। तो ये लड़का हाँ बोल देता है और बिना कुछ सोचे समझे उससे भी अच्छा कवर बनाने में लग जाता है। लेकिन लास्ट में तो इसने ऐसा कवर बना डाला जिसे देखकर तो रतन टाटा जी ने इसे 5 करोड़ के बजाय इसका दुगना 10 करोड़ दे दिया। मगर उसे देखने से पहले आप राम जी और अल्लाह में से किसे ज्यादा पसंद करते हो? राम जी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। लास्ट में तो इसने इतना तगड़ा कवर बना दिया।